हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल परफेक्ट रेसिपी बाय रीना में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ गटागट, जो जिंजर की गटागट है। ये सर्दी खांसी आपको जो भी प्रॉब्लम है उसके लिए बहुत ही अच्छा हेल्थ बेनिफिट्स है इसमें। तो आप इसको एक बार जरूर बनाइएगा। तो चलिए इसको स्टार्ट करते। बहुत इजीली बन जाता है ये। तो यहाँ पे मैंने लिया है लगभग 250 ग्राम का जिंजर, जिसको मैंने थोड़ा सा एक दिन के लिए जस्ट छिलका निकाल के सुखा के रखा था धो के। तो इसको हम लोग बारीक कट कर लेंगे। बारीक कट करने के बाद चेक करते कप के मेजरमेंट से कितना हो रहा है, उसके हिसाब से हम लोग गुड़ ले लेंगे। इसको थोड़ा बारीक सा कट करना है, नहीं तो ग्रेट करना है, ताकि ग्राइंड करते टाइम आपको दिक्कत ना हो जाए। अगर आपका ग्राइंडर अच्छे से बारीक नहीं होगा तो आप उसको ग्रेट कर सकते हैं। तो देखिए मैं छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर रही हूँ। आप ऐसे ही कट कीजिएगा, नहीं तो इसको ग्रेटर से ग्रेट कर लीजिएगा। तो अभी मैं कप के मेजरमेंट से चेक कर लूँगी। यहाँ पे लगभग 1.5 कप तक है, तो 1.5 कप तक ही हम लोग इसमें शुगर या गुड़ लेंगे। तो इसको अच्छे से मैं फाइनली पेस्ट रेडी करूँगी इसका। तो मैंने थोड़ा सा जस्ट इसको मिक्स किया है, ग्राइंड किया। तो ग्राइंड करते टाइम थोड़ा सा बारीक रह गया, तो अभी हम लोग इसमें लगभग आधा कप तक शुगर डालेंगे और इसको ग्राइंड करेंगे। तो थोड़ा मैं पहले आधा डाल रही हूँ, उसके बाद और थोड़ा लगेगा तो डालेंगे। जितना गुड़ है उतना, जितना अदरक है उतना ही हम लोग को गुड़ या चीनी लेना है। तो इसको मैंने 2 बार ग्राइंड किया, दोनों बार में आधा आधा करके मैंने लगभग आधा कप तक चीनी डाला है। और एक बार हम लोग इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, फिर ग्राइंड कर लेंगे। ऑलमोस्ट हमारा पेस्ट अच्छे से रेडी हो चुका है। एक बार चेक कर लीजिएगा, ताकि बड़े बड़े पीसेस ना रह जाए बीच में। फाइनल और एक बार मैं इसको ग्राइंड कर लूँगी। तो अभी मेरा अच्छे से ग्राइंड होकर अच्छे से पेस्ट रेडी हो चुका है। ये जो अभी हम लोग इसको एक कढ़ाई में डालेंगे और गैस ऑन करके इसको अच्छे से हम लोग भून लेंगे। इसमें अभी हम लोग गुड़ का पाउडर या तो फिर गुड़ डालेंगे बारीक कट करके। पहले मैंने आधा कप तक चीनी लिया था, अभी मैं गुड़ को डालूंगी। तो मैंने गुड़ को पहले से बारीक कट करके रखा है। ये अच्छे से भून रहा। ऑलमोस्ट मेरा ये 5 मिनट तक मैंने इसको अच्छे से भून लिया है। ये थोड़ा ड्राई कंसिस्टेंसी हो जाएगा तो हम लोग गुड़ डालेंगे। देखिए ऑलमोस्ट मेरा ड्राई हो चुका है। गुड़ को मैंने बारीक कट कर लिया है। अभी हम लोग इसको मिक्स करके अच्छे से भूनेंगे। इसमें थोड़ा सा भी पानी को मिक्स नहीं करना है। इसमें मैं डाल रही हूँ ब्लैक सॉल्ट 2 चम्मच टेस्ट के अकॉर्डिंग। कंटिन्यूसली इसको हम लोग मिक्स करते रहना है। साथ ही में हम लोग जीरा पाउडर डालेंगे 1 चम्मच। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ब्लैक पेपर 1 चम्मच और आमचूर पाउडर डाल रही हूँ 2 चम्मच। सॉल्ट डाल रही हूँ 1 चम्मच और हींग डाल रही हूँ 1 चम्मच। ब्लैक पेपर पाउडर चाहिए आप तो स्किप कर सकते हैं। गले के लिए अदरक और ब्लैक पेपर पाउडर बहुत ही अच्छा है, तो इसके लिए मैं डाल रही हूँ। ये ऑलमोस्ट ड्राई हो रहा है और थोड़ा सा इसको हम लोग अच्छे से भून लेंगे। जितना अच्छे से भुनेंगे उतना लंबे समय तक टिका रहेगा। देखिए स्पैचुला से गिर भी नहीं रहा है, बहुत अच्छे से ड्राई हो चुका है। आप चाहे तो इसी स्टेज में बंद कर सकते हैं। मैं उसको और थोड़ा सा भून के इसको एकदम ड्राई कर लूँगी। अगर ज़्यादा ड्राई करते हैं तो थोड़ा बहुत टाइट हो जाता है, आपको लड्डू बनाते टाइम थोड़ा दिक्कत हो सकता है।
अगर आपको आदत नहीं है तो आप इसी स्टेज में बंद कर सकते हैं। तो अभी मैं गैस के फ्लेम को बंद कर दूंगी और 2 मिनट भूनने के बाद तो मैंने अच्छे से भुनने के बाद बंद कर दिया था और इसको ठंडा होने के लिए रख दिया था। तो देखिए मैं इसमें छोटे छोटे साइज की लोइयाँ बना रही हूँ। इसको हम लोग शुगर पाउडर में कोट करेंगे ताकि एक दूसरे से ना चिपके, और इसको हम लोग अच्छे से बनाने के बाद बॉटल में भर के रखेंगे। जैसे नॉर्मली आपने देखा रहेगा छोटे छोटे गोलियाँ आते हैं, हिंगोली वगैरह। ये बहुत ही अच्छा मेडिसिन है सर्दी खांसी के लिए। तो यहाँ पे हमारा सारा गटागट जो है रेडी हो चुका है। तो ये इस बार आप इसको ज़रूर बनाइएगा, और एक बार बनाने के बाद मुझे कमेंट में शेयर कीजिएगा कैसे रहा आपका ये गटागट। इसको आप गटागट भी बोल सकते हैं या हाजमोला टाइप का भी कोई गोली बोल सकते हैं, हिंगोली, अदरक की गोली, ऐसे बहुत सारे वेरिएशन आप बना सकते हैं। तो इसको मैंने हिंग के डब्बे में भर के रखा है। आपके पास कोई भी डब्बी रहेगा तो आप उसमें भर के रख सकते हैं। मैं जस्ट 2 डब्बे में भर के रखा है उसको दिखा रही हूँ, बाकी के और 2 डब्बे मेरे रेडी है। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साइड में जो बेल आइकन उसको प्रेस कीजिएगा ताकि आपको आगे इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलते रहेंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।